ये जो धूम धड़ाका भी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये कोई भी शॉर्ट सर्किट नहीं है, बल्कि इसे तो जानबूझ के किया जाता है और इसका नाम है द इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस, जो कि 100 टन स्टील को मात्र 1 घंटे में पानी कर देता है। और इतनी जल्दी मेल्ट करने के लिए इसमें लगे हुए हैं 3 बड़े बड़े इलेक्ट्रोड्स, जो कि साथ मिलकर 3000 डिग्री सेल्सियस तक की गर्मी पैदा कर सकते हैं, जो कि हर मेटल को पिघलाने की ताकत रखते हैं। और ये मत सोचो कि ये बहुत ज्यादा खर्चीला होगा, क्योंकि ये ब्लास्ट फर्नेस के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा सस्ता तो नहीं, थोड़ा बहुत सस्ता पड़ ही जाता है। और अभी तक आपके दिमाग में आ गया होगा कि क्या ये इलेक्ट्रोड्स नहीं पिघलते हैं, तो इसका आंसर है नहीं, क्योंकि ये इलेक्ट्रोड्स बने होते हैं ग्रेफाइट और कार्बन से। क्योंकि ग्रेफाइट एक अच्छा कंडक्टर होता है और कार्बन को पिघलाओगे कहाँ से, वो तो पहले से कार्बन है। और अगर पिघलाना भी है तो आपको 3650 डिग्री सेल्सियस तक का गर्मी पैदा करना होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा।